हेलो एवरीवन। मौसम के बदलने से मेरी तरह अगर आपको भी खांसी या जुखाम हो जाता है तो आज हम उसके लिए बनाएंगे कैंडी। इसके लिए हमें गुड़ और अदरक चाहिए। हमने अदरक को कद्दूकस करके उसका रस निकाल देना है और गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट देंगे। अब गुड़ को कढ़ाई में डाल देंगे और उसके अंदर अदरक का रस डाल देंगे। गैस की आंच धीमी ही रखेंगे और इसे चलाते जाएंगे। गैस की आंच को धीमी ही रखेंगे। हमारा गुड़ धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है। पर इन में तो पत थे न थे छा फ़र्क़ु पवंदो। इहो त रुॻो चूसणो ई आहे न, पाण खे कहिड़ो चक भरणो आहे त पोइ छो हिन में चयो अथई या पाणी में ॾिसिजो खड़खड़ करे चयईं या। इसे ऐसे ही धीमी आंच पे पकाएंगे। ऐं घुमाइबो बि त रहिबो न, तूं घुमाई छो नथी। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे बटर पेपर पे कैंडी के रूप में या जो भी आप शेप देना चाहे वो शेप दे देंगे। हाणे मां सभु बंदि कई, उहा वीचारो अहिड़ो स्टोनीअ बि त वीचारो राधेश्याम एॾो सुठो हो छोकिरो, शमा जे वेॾी चोरी थी वई त शमा तुंहिंजे राधेश्याम जे मथां चोरी जो इल्ज़ाम लॻो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो की वो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमने इसे कैंडी का शेप दे दिया है। थोड़ी देर रख के फिर इसे किसी डब्बे में, एयर टाइट डब्बे में स्टोर कर देंगे।
हम इस कैंडी को स्टोर करके कई दिनों तक रख सकते हैं। थैंक यू।